सेना एलएसी पर निगरानी के लिए खरीदेगा 1000 सर्विलांस हेलीकॉप्टर। जारी किया टेंडर। भारतीय सेना ने आपातकालीन खरीद प्रक्रिया के तहत फास्ट ट्रैक तरीके से 1000 सर्विलांस हेलीकॉप्टर व रिमोट संचालित 80 मिनी एयरक्राफ्ट सिस्टम खरीदने के लिए गुरुवार को एक टेंडर जारी किया। बकौल अधिकारी, इससे चीन से लगने वाली वास्तविक नियंत्रण रेखा एलएसी पर निगरानी तंत्र को मजबूती मिलेगी। टेंडर जमा करने की अंतिम तारीख 17 नवंबर रखी गई है।